नमस्कार दोस्तों। यह डिक्टेशन 80 शब्द प्रति मिनट की गति से होने वाली है और डिक्टेशन स्टार्ट होगी 5 सेकंड बाद। स्टार्ट। पिछले वर्षों से वैश्विक और राष्ट्रीय स्तर पर पर्यावरण से संबंधित बहस चल रही है। पर्यावरण संरक्षण उपायों और क्रियान्वयन के संबंध में प्रतिवर्ष संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण सम्मेलन आयोजित किए जाते हैं। इन सम्मेलनों में कोई व्यापक सहमति नहीं बन पाई है। पर्यावरण संरक्षण ओजोन परत केवल चिंता और बहस के विषय बने रहे हैं। इनका हल निकालने की दिशा में प्रगति नहीं हो पाई है। पैरा। सरकार ने 10 साल पुराने डीजल वाहनों पर रोक लगाने का फरमान जारी किया है। यह बहुत अच्छा कदम है, लेकिन प्रदूषण से निजात पाने के लिए सबसे पहले हमें शुरुआत करनी होगी, क्योंकि हम लोग ही हैं अनेक तरीकों से और पुराने डीजल वाहनों से वातावरण को इतना प्रदूषित करते हैं। यह हमारे लिए बड़े दुर्भाग्य की बात है कि दिन प्रतिदिन प्रदूषण का कहर बढ़ता जा रहा है। एक ताजा रिपोर्ट के मुताबिक हमारे कई शहरी इलाके ऐसे हैं जिनमें संक्रमण संबंधी बीमारियों का खतरा सर्वाधिक रूप से बढ़ रहा है। अगर हालत में जल्द से जल्द सुधार न किया गया तो स्थानीय लोगों के लिए सेहत संबंधी मुश्किल काफ़ी बढ़ जाएगी। जो दुखद पहलू है, हम सचेत हैं, हमारी सरकार सचेत है, इसलिए वायु गुणवत्ता सूचकांक से संबंधित योजना बड़े शहरों में शुरू की गई है। इस योजना के माध्यम से वायु प्रदूषण के प्रति लोगों को सतर्क करना चाहती है कि वायु प्रदूषण हमारे लिए कितना घातक और खतरनाक है। जब तक इसको रोक पाना बहुत मुश्किल है। पैरा। उत्तर प्रदेश के बारे में ध्यान दिलाना चाहता हूँ। गांवों की स्थिति बद से बदतर होती जा रही है। ईंट भट्टों के कारण वायु प्रदूषण चरम सीमा पर है, जिससे लोग सांस और त्वचा संबंधी गंभीर बीमारियों से त्रस्त हैं। दूसरा, यहाँ का पानी दूषित हो रहा है। दूषित जल नहर में गिराया जा रहा है। सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट के अभाव में दूषित पानी यह खेती के लिए हानिकारक सिद्ध हो रहा है। तीसरा, नहर में 10 वर्षों से पानी नहीं मिलने से कई 100 एकड़ जमीन बेकार पड़ी है। दिन प्रतिदिन भूजल स्तर गिरता जा रहा है, जो अपने आप में चिंता का विषय है। चौथा, बिजली की भारी कमी है। पांचवा, परिवहन व्यवस्था की हालत खराब है। कुछ किलोमीटर के सफर में घंटों लग सकते हैं। छठवां, शिक्षण व्यवस्था भी ठीक नहीं है। सातवां, डाकघर, बैंक और गैस एजेंसी में समय पर काम नहीं हो रहे हैं। आठवां, यहाँ अंधेरे में कहीं आना जाना मुश्किल हो रहा है। नौवां, यहाँ गैर कानूनी काम होना सामान्य सी बात
है। 10वां, इलाके में बेहतर चिकित्सा सुविधा नहीं है। आज भी उनके सपने साकार नहीं हो पा रहे हैं। स्टॉप।